ये एक अजीब सी दास्तान है। ये एक अजीब सी दास्तान जो है, ये कोई पुरानी बात भी नहीं, ये कोई कविता भी नहीं। वो मुझे जब भी मिलती है अपनी सरापा वहशत नजरों से यूं मुझे देखती है कि जैसे उसका देवता उसके सामने है। थोड़ा रस्मी पीछे पीछे चलते हैं, थोड़ा समय पीछे चलते हैं। कल शाम भी वो मेरी दासी बनी, मेरे शिकस्ता कदमों में बैठी रही। और फिर जब देवता अपनी दासी के पहलू में बैठा, तब वो पत्थरों की दासी, मंदिरों की दासी, अपने देवता की दासी, अपने देवता की आगोश में समाकर यूं मुझसे लिपटी कि जैसे देवता को छोड़ा तो फिर खो गई। उधर देवता भी खुद इस खौफ में था कि अगर दासी ना रही तो फिर देवता किसका। वो पूजा का शायक खुद इस खौफ से खायफ, कहीं उसकी दासी बिखर न जाए, कहीं उससे बिछड़ न जाए। आए दिले नाशनाए मोहब्बत, ये कोई कविता नहीं, यहाँ कोई कृष्ण राधा या गीता नहीं। यहाँ फकत पुजारी है प्रेम की। यहाँ सच है तो फकत ये, मोहब्बत कैद नहीं होती। मोहब्बत एक खुशबू है, खुशबू कब संभलती है, ये तो नित बिखरती है। सफेद रेशम लिबास पहने सहराओं में समंदरों में बसती है। सारे रास्ते सिर्फ एक ही को जाते हैं और आगे सिर्फ मोहब्बत है। जहाँ कोई शूदर ब्राह्मण नहीं, जहाँ कोई मंदिर या मस्जिद नहीं, सिर्फ देवता है और उसकी दासी है। ये कोई पुरानी बात भी नहीं, ये एक अजीब सी दास्तान जो है। ये कोई पीत परीत का किस्सा नहीं। यहाँ हर लम्हे हर तरफ एक दासी है और दासी के पहलू में बैठा एक देवता है। और देवता सारे ही इस खौफ में कि दासी ना रही तो फिर देवता किसके। भगवान, मंदिर, मस्जिद सारे ही इस खौफ में। ये एक अजीब सी दास्तान जो है, ये कोई कविता भी नहीं, ये कोई पुरानी बात भी नहीं। वो मुझे जब भी मिलती है अपनी सरापा वहशत नजरों से यूं मुझे देखती है कि जैसे उसका देवता उसके सामने है। ये एक अजीब सी दास्तान है, ये एक अजीब सी